मेरे पास ऐसे हजारों मैसेज पड़े कि भाई मैं एक प्रोफेशनल एडिटर हूँ और मुझे काम दे दो। तो तुम्हें ऐसे तो कोई भी काम नहीं देगा जब तक तुम अपना वर्क नहीं दिखाओगे। तो हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर और मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से एक पीसी बिल्ड करने का चैलेंज लिया हूँ। तो आज है मेरा डे 17। तुम्हारा फर्स्ट क्लाइंट को यहाँ पे अपना एक लोगो डिजाइन करवाना था, और दूसरे क्लाइंट को अपना होम टूर वीडियो एडिटिंग करवाना था, और तीसरे क्लाइंट को अपना यूट्यूब शॉर्ट वीडियो एडिट करवाना था, और चौथे क्लाइंट को अपना एक ट्रैवल वीडियो एडिट करवाना था। और इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग हुई है पूरे 1800 रुपए। अगर आपको भी जानना है कि क्लाइंट्स कैसे लाते हैं तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट्स, और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ गाइड्स भेज दूंगा। और हाँ, फॉलो करके ही कमेंट करना, वरना ऑटोमेशन वर्क नहीं करता।